तो गाइस आपका भाई फाइनली पहुंच गया रूम। बाकी मज़ा बहुत आया। आप भी घूमने जाया करो, क्योंकि घूमने जाने से माइंड में और थोड़ा रिप्लेसमेंट आता है, माइंड में चेंजेस आता है, मतलब माइंड थॉट में और माइंड में थोड़ा रिप्लेसमेंट होता है। आप भी घूमने जाया करो, मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा। और मेरे को इस जर्नी में 2 दिन लगे, क्योंकि मैं यहाँ से गया था बालाघाट से वाराणसी और वाराणसी से गया था गोदरी वाटर पार्क, है ना, क्योंकि काफ़ी मेरी जर्नी थी। 70 मेरे को लगभग वाराणसी होते गया था, तो मेरे को 80 किलोमीटर पड़ा था, इसलिए मेरे को 2 दिन लगे। क्योंकि वाराणसी मेरा दोस्त रहता है, वहाँ भी मैं नाइट में रुका था, इसलिए मेरे को 2 दिन लगा हुआ है।